की सबसे लंबी हिचकी 68 साल तक एक शख्स को आई थी। डायाफ्राम अचानक क्यों सिकुड़ता है? ये पट्टा हमारे फेफड़ों के नीचे होता है। इसके पीछे साइंस बहुत दिलचस्प है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आपने कभी खाने के दौरान या किसी के सामने अचानक हिचकी आने पर शर्मिंदगी महसूस की है? हिचकी एक आम सी चीज़ लगती है, लेकिन आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हिचकी क्यों आती है, इसकी वजूहात क्या हैं, इसे कैसे रोक सकते हैं और कब ये ख़तरनाक भी हो सकती है। हिचकी दरअसल हमारे जिस्म के अंदर मौजूद एक पट्टे की वजह से आती है, जिसे डायाफ्राम कहते हैं, और हमें सांस लेने में मदद देता है। जब डायाफ्राम अचानक सिकुड़ता है तो हवा तेज़ी से अंदर जाती है और आवाज़ की तार बंद हो जाती है। इसी वक्त एक हिक जैसी आवाज़ आती है, जिसे हम हिचकी कहते हैं। अब सवाल ये है कि वजूहात कुछ यूँ है: तेज़ी से खाना खाना या ज़्यादा निगलना, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स या ज़्यादा मिर्च मसाले खाना, अचानक ज़्यादा हंसना या बातें करना, कभी कभार ज़हनी दबाव या सर्दी लगने की वजह से भी हिचकी आम तौर पर चंद मिनट में ख़त्म हो जाती है। ये सब टोटके दिमाग को डायाफ्राम की हरकत बदलने का सिग्नल देते हैं और हिचकी रुक जाती है। दिलचस्प बात यह है कि लेकिन याद रखें, अगर हिचकी कई दिन तक बंद ना हो तो ये मैदे या आसाब की किसी बड़ी बीमारी की इलामत भी हो सकती है। इसलिए डॉक्टर से चेकअप लाजमी करवाना चाहिए। तो दोस्तों, अब आपको पता चल गया होगा कि हिचकी क्यों आती है और इसके पीछे साइंस क्या है। अगर ये वीडियो मालूमाती लगी तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अल्लाह हाफ़िज़। लेकिन लोग इसको रोकने के लिए मुख्तलिफ टोटके इस्तेमाल करते हैं, जैसे पानी के घूंट लेना, सांस रोककर कुछ देर बैठना, लीमू या शक्कर चाटना। ये सब टोटके दिमाग को डायाफ्राम की हरकत बदलने का सिग्नल देते हैं और हिचकी रुक जाती है। दिलचस्प बात यह है कि दुनिया की सबसे लंबी हिचकी 68 साल तक एक शख्स को आई थी। लेकिन याद रखें, अगर हिचकी कई दिन तक बंद ना हो तो ये मैदे या आसाब की किसी बड़ी बीमारी की इलामत भी हो सकती है। इसलिए डॉक्टर से चेकअप लाजमी करवाना चाहिए। तो दोस्तों, अब आपको पता चल गया होगा कि हिचकी क्यों आती है और इसके पीछे साइंस क्या है। अगर ये वीडियो मालूमाती लगी तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अल्लाह हाफ़िज़।